मोआ एक विशाल और उड़ने में असमर्थ पक्षी था जो सिर्फ न्यूजीलैंड में पाया जाता था। इसकी 9 से ज्यादा प्रजातियां थीं, जिनमें से सबसे बड़ी डिनोनिस 3.6 मीटर 12 फीट तक ऊंची थी। ये शुतुरमुर्ग और एमू से संबंधित थे। मोआ शाकाहारी थे और इनका सबसे बड़ा शिकारी विशाल हॉर्स ईगल था, जो स्वयं भी 15वीं शताब्दी में इनके साथ विलुप्त हो गया था। मोआ के विलुप्त होने का मुख्य कारण 13वीं शताब्दी में न्यूजीलैंड पहुंचे माओरी लोगों द्वारा उनका अत्यधिक शिकार था, जिन्होंने उनके मांस, पंखों और हड्डियों का उपयोग किया। इस तरह मोआ का विलुप्त होना हमें सिखाता है कि किस तरह मानव हस्तक्षेप एक पूरे पारिस्थितिकी तंत्र को हमेशा के लिए बदल सकता है।